लेकिन मैं नहीं भी रहूंगा तो जो बात मैं कह रहा हूं, इससे भारत राष्ट्र का और सनातन धर्म का विराट उज्जवल सशक्त भविष्य जरूर तैयार होगा। लोगों को मैं तैयार कर रहा हूं एक जमीन की तरह, एक सुंदर जमीन जिस पर भारत के भविष्य का एक विराट वृक्ष खड़ा होगा, गरिमामयी, विशाल, बलवान।